बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं हकीम इलियास। नाजरीन, उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे। नाजरीन, आज का जो हमारा टॉपिक है वो खांसी के मुतालिक है। बहुत सारे बंदे 2-3 दिन से व्हाट्सएप पे मुसलसल मैसेज कर रहे हैं कि हकीम साहब खांसी के ऊपर एक वीडियो बना ले, क्योंकि आजकल मौसम चेंज होने लगा है तो रात के टाइम में हम पंखा भी चलाते हैं और साथ में बड़ा कंबल भी ओढ़ लेते हैं। इसकी वजह से जो है मतलब खांसी की कैफियत पैदा हो जाती है या खांसी हो जाती है। इसके अलावा जो मेरे जितने भी पुराने सब्सक्राइबर हैं उन सबको पता है, मैं हमेशा जब भी इलाज की बात करता हूं तो मेरी कोशिश ये होती है कि यार आप लोग प्रॉपर इलाज की तरफ आए। टोटके और ये चीज़ें भी अपनी जगह पे ठीक होते हैं, लेकिन प्रॉपर इलाज अपनाने से मसला मुस्तकिल तौर पे ठीक हो जाता है। तो आज की वीडियो में जो नुस्खा में खांसी के मुतालिक आप लोगों को बता रहा हूँ, उसमें सबसे दिलचस्प बात यह है कि 2 साल के बच्चे से लेकर 70-80 साल के मतलब उम्र वाले अफराद इसको यूज़ कर सकते हैं। शुगर और ब्लड प्रेशर वाले अफराद भी इसको इजीली यूज़ कर सकते हैं। बहुत आसान और बहुत बेहतरीन नुस्खा है। आप मतलब मेडिकल जितने भी अद्वियात हैं खांसी के मुतालिक, इन सब से आप लोग बच जाएंगे। इसके अलावा एक और बात इस नुस्खे का कि जितनी भी शदीद खांसी हो उस सूरत में अगर आप लोग इस नुस्खा को इस्तेमाल करेंगे तो फौरी तौर पे मतलब 2-3 मिनट के अंदर खांसी रुक जाएगी। बहुत आसान और ज़बरदस्त नुस्खा है। इसके अलावा लास्ट में मैं उसका तरीके इस्तेमाल आप लोगों को बताऊंगा, तो इस वीडियो को गौर से देखिएगा। पसंद आए तो वीडियो को लाइक करके भी चैनल को भी सब्सक्राइब करें, क्योंकि आप लोगों के लाइक और सब्सक्राइब करने से मुझे हौसला अफजाई मिलती है। तो चले आते हैं नुस्खा की तरफ। नुस्खा में 3 चीज़ें हैं, मुलठी, सौंफ और हल्दी। ये तीनों चीज़ें आप लोगों को इजीली पंसारी से मिल जाएगा। ये आप लोग हम वज़न ले सकते हैं। अगर हम वज़न आप लोगों को समझ नहीं आ रहा तो 20-20 ग्राम ये 3 चीज़ें आप लोग ले सकते हैं। इसकी बारीक पाउडर बनाना है और फिर आपस में मिक्स करना है। नुस्खा आप लोगों का तैयार हो चुका है। अब आते हैं कि ये 3 चीज़ें है क्या। देखिए जी, इसमें जो हल्दी है, हल्दी में कुदरती तौर पे एंटीबायोटिक खुसूसियात शामिल है, एंटी एलर्जिक, एंटी बैक्टीरियल, ये कुदरती तौर पे जो है ना इसके अंदर पाए जाते हैं। इसके अलावा जो सौंफ है, सौंफ हाजमे के लिए और मैदे के लिए सबसे बेहतरीन दवा माना गया है। इसके अलावा मुलठी जो है, मुलठी आप लोग जो है ना मतलब बहुत ज़्यादा लोग और अक्सर हुक्मा हजरात जो पुराने वक्त से अभी तक आ रहे हैं तो मुलठी को मतलब गले की खराश और सीने की जकड़न के लिए यूज़ करते हैं। तो ये तीनों चीज़ों का कम्बिनेशन अगर आप लोग यूज़ करेंगे तो इंशाल्लाह खांसी से मुस्तकिल तौर पे आप लोगों को निजात मिल जाएगा। तो अब आते हैं इसके इस्तेमाल की तरफ कि इसका इस्तेमाल आप लोगों ने किस तरह करना है। आप लोगों ने बग़ैर दूध वाली चाय बनानी है, ठीक है, और उसमें 2 चने के दाने के बराबर आप लोगों ने उस चाय में मिला के अच्छी तरह मिक्स करके पीना है, सुबह, दोपहर, शाम, इस तरतीब से। इसके अलावा ये इस्तेमाल किन लोगों के लिए है जिनकी उम्र 12 साल से लेकर ऊपर, आप मतलब 50 साल, 60, 70, 80 साल तक आप लोग इस तरह इस उम्र वाले अपराध को इसी तरतीब से ये नुस्खा यूज़ करवा सकते हैं। अच्छा, इसके अलावा जो मतलब 12 साल से कम है, ठीक है, और मतलब उनकी उम्र 5 साल से लेकर 12 साल तक, उनको आप आधा कप आप पिला सकते हैं और 1 चने के दाने के बराबर आप लोगों ने इस दवा को मिलाना है, उसी तरह बगैर दूध वाली चाय में। अच्छा, इसके अलावा जो छोटे बच्चे होते हैं मतलब 5 साल से कम, उसके लिए आप लोगों ने ये तरतीब करना है कि वही ब्लैक चाय मतलब बगैर दूध वाली चाय में 1 चम्मच आप लोगों ने इसका अलग करना है और 1 चुटकी इसमें यही दवा शामिल करके मिक्स करना है और पिलाना है। 2 साल से लेके 5 साल तक के बच्चों के लिए आप लोग इसका इस्तेमाल इसी तरीके से कर सकते हैं। तो नाजरीन, मैं उम्मीद करता हूं आज की ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई है तो उसे अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और इसी चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि इसी चैनल पर आप लोगों को हेल्थ के हवाले से मुख्तलिफ टॉपिक्स के ऊपर वीडियोज़ मिलती है। तो इंशाल्लाह मिलेंगे नेक्स्ट टाइम एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए मुझे इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।